मुंबई लोकल की एक वीडियो इस समय काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जहां महिला यात्री काफी ज्यादा परेशान हो गई हैं। आपको बता दें कि वायरल हो रही घटना सीएसएमटी गोरेगांव लोकल ट्रेन की महिला डिब्बे की है। कॉटन ग्रीन स्टेशन से सुबह रवाना हुई लोकल ट्रेन के महिला डिब्बे में एक अनजान व्यक्ति ने पूरे डिब्बे में शौच कर दिया था। इस घटना के कारण डिब्बे में भयंकर बदबू फैल गई। डिब्बे की सीटें, खम्भों और दीवारों पर भी शौच फैला था। वायरल वीडियो के अनुसार ये घटना इतनी भयानक थी कि कुछ यात्रियों को डिब्बे में बैठना तो दूर, खड़ा होना भी मुश्किल हो गया। भीड़भाड़ के दौरान इस तरह की घटना से महिला यात्रियों ने काफी ज्यादा नाराजगी जताई। इस घटना का खुलासा करने वाला एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पे काफी तेजी से वायरल हो रहा है। इस वायरल वीडियो में दिख रहा है कि महिलाएं गंदगी से बचने के लिए कोने में खड़ी होने की कोशिश कर रही है। भीड़ के दौरान लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। लोकल ट्रेन एक अकेला साधन है जो कि रोजाना लोगों को इस्तेमाल में आता है। उसके बगैर कहीं पर भी जाना मुंबई वासियों के लिए काफी मुश्किल है। और इस दौरान इस तरह की गंदगी करने वाले लोग अगर खुलेआम घूमते रहे और इस तरह से अगर गंदगी लोकल ट्रेन में होती रही तो आम जनता के लिए ये काफी बड़ी मुसीबत बन सकती है।